और मैं जा रही हूँ आज मनन से मिलने। मनन के पास मेरे दोस्त रहते हैं, मैं उनसे मिल के आऊँगी। वाओ, हेलो, आप कैसी हो? आप कहाँ जा रही हो? अरे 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 अरे, ये तो गायब हो गई। कहीं मुझे आंखों का धोखा तो नहीं हुआ? मुझे लगा यहाँ पे एक कार है, पर वो कार तो गायब हो गई है। कहाँ चली गई वो कार? वेयर आर यू कार? कार कार, मैं तुम्हें ढूंढ रही हूँ। मेरा नाम है बाइक। कार। यार कोई मेरी बात का जवाब नहीं दे रहा। मेरे को बहुत ही सैड फील हो रहा है। मैं अपने दोस्तों से मिलने आई थी, मेरे दोस्त कहाँ गए? हेलो मेरे दोस्तों, कहाँ हो तुम? दोस्तों, दोस्तों, हेलो मेरे दोस्तों, मुझे तुम नजर नहीं आ रही हो। दोस्तों मैं बोर हो रही हूँ, मैं जा रही हूँ अपने घर। दोस्तों कहाँ पे हो? ओह माय गॉड, तुम वहाँ पे हो? अच्छा तो तुम वहाँ हो। तुम मेरे पास क्यों नहीं आ रही हो, ये बताओ। मैंने ऐसी क्या गलती कर दी है? वाह, मेरे सारे दोस्त वहाँ पे है। मेरा तो फा हो गया, फा। मैं इनको यहाँ ढूंढ रही हूँ और ये वहाँ खड़े हैं। हेलो दोस्तों, हाउ आर यू? तुम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हो? क्या तुम लोग मुझसे मिलने नहीं चाहते थे? मैं तुम्हारे से मिलने स्पेशल आई हूँ। दोस्तों तुम मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे हो? अरे कैप्टन अमेरिका, हाउ आर यू? कैप्टन अमेरिका, मेरे दोस्त मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे हैं? कैप्टन अमेरिका, रेसलिंग कार, आप मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे हो? और मैं कार, मेरा नाम फाइटर, मेरा नाम ब्लैक कार, मेरा नाम शूट बस, मेरा नाम येलो शूट बस। तो आप यहाँ, अरे किसी की आवाज आ रही है, फायर ट्रक। अरे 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 अरे, आप लोग कौन हो? हम क्या क्या? कैप्टन अमेरिका और हल्क। हाँ, बाइक बाइक। ओ बाइक बाइक बाइक, सीधी हो जाओ, आपसे मिलने कोई आया है। हेलो कैप्टन, हेलो अमेरिका। कैप्टन अमेरिका कैसे हो तुम? हेलो हल्क, कैसे हो? क्या आप मेरी सवारी करना चाहोगे? ओके। क्या मैं आपको बिठा के घुमाऊं? ओके चलो। बैठो बैठो बैठो, मैं आपको बिठा के घुमाती हूँ। मैं बहुत अच्छी राइड देती हूँ। बैठो बैठो बैठो, मैं आपको अच्छे से झूला झुला के लाऊंगी। ओह माय गॉड, कैप्टन अमेरिका, कैप्टन अमेरिका चक्कर खा के गिर गए। क्या कैप्टन अमेरिका के मेरे शरीर में कमजोरी है? ओके, इनको सपोर्ट देना पड़ेगा मुझे। लगता है हल्क बेचारा भी गिरने वाला है। यार इन लोगों को बैठना नहीं आता बाइक पे। इन्होंने पहले बाइक नहीं चलाई होगी ना शायद, इसलिए इन्हें बाइक पे बैठना नहीं आ रहा। चलो चलो चलो, ओके ओके ओके, इसको मैं सपोर्ट देती हूँ। ओके, एक ही जना आएगा। मनन, आप हल्क को बिठा दो, हल्क को घुमा देती हूँ। कैप्टन अमेरिका नहीं बैठ पा रहा, शायद कैप्टन अमेरिका को बाइक चलानी नहीं आती। आप हल्क को घुमा लो। मनन, घुमा के लाओ, घुमा के लाओ कैप्टन अमेरिका को। बाइक चला के घुमा के लाओ मनन। हल्क हल्क, हेलो हल्क, कुछ बोलो, कुछ बोलो हल्क। क्या हो गया आपको? आप गुस्सा हो क्या? क्या हो गया? आप रो क्यों रहे हो? आपको क्या हो गया? अच्छा, आपको नई कार चाहिए? नई कार नहीं लो रहे आप? ओके ओके, फिर अच्छे से बोलो ना। आप लो लियो? ओह माय गॉड, अच्छा मनन रो रहा है। वो मेरे को लगा हल्क रो रहा है। गलतफहमी होगी, सॉरी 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 सॉरी, गलतफहमी होगी मनन, मन गलतफहमी होगी। आप क्यों रो रहे हो ये बताओ? आंसू आ गए? पता नहीं, मैं रोती हूँ तब क्यों नहीं आते आंसू, आप रोते तो आंसू आ जाते हैं। ऐसा क्यों मनन? हैं, आप क्यों रो रहे हो? बता तो दो। अरे बता दे मेरे लड्डे, अब बता दे मेरे लड्डू, अब बता दे मेरे लड्डुआ। तो मेरे बटुआ खुद पोंछ लिया आंसू। वेरी गुड, वेरी गुड। यस मनन, कहाँ है तेरे दोस्त लोग? दिखा तू आज अपने दोस्त लोगों को, रोज तेरे दोस्त लोग। ओके, मेला जाओ, मेला जाओ, कुछ लेके आना वहाँ से, ठीक है? फिर कहाँ पे है मेला? मनन, ओके, कहाँ है मेला? पूछो मैं। ओके मनन, हाँ मनन, हाँ बोलो बोलो, कैसे हो? अच्छा, पर आप देख कर रहे हो, आप मनन से बातें कर रहे हो? नहीं आप तो बाइक से बातें कर रहे हो, आपका मुंह तो पर मनन की तरफ है। नहीं मेरा मुझे ओके ओके, कहते हैं हल्क, मेरे दोस्त गुम हो गए हैं। फायर ट्रक और ब्लैक रेसलिंग कार और एरोप्लेन, नई हेलीकॉप्टर और स्कूल बस और जीप, मेरे बहुत सारे दोस्त थे, कोई भी नहीं मिल रहा। दोनों कार गुम गए। हाँ मेरे दोस्त गुम हो गए। हल्क प्लीज मेरे, ओह माय गॉड, मेरे को मेरे दोस्त दिखे, दिखे दिखे मेरे दोस्त दिखे, मैंने देखा मेरे दोस्त यहीं कहीं हैं। दोस्तों प्लीज मुझसे मिलने आ जाओ दोस्तों, मैं तुम्हें बहुत याद करता हूँ दोस्तों। हेलो दोस्तों, तुम आ जाओ जल्दी से। ये रहे मेरे दोस्त, फायर ट्रक, ब्लैक रेसलिंग कार, स्कूल बस, ये सब मेरे दोस्त हैं। हेलो दोस्तों, हम अलग हैं। हम अलग हैं? हाँ। क्यों, ऐसा क्या है तुम में जो तुम अलग हो? बोलो बोलो, क्या तुम पानी से चलती हो? क्या तुम नदी में बहती हो? बोलो बोलो, तुम अलग क्यों हो? बोलो बोलो, क्या तुम पेट्रोल से नहीं चलती हो? बोलो बोलो मेरे दोस्तों, बोलो तुम।
ये ले। ये कर ये ये नहीं करता है। किसान मत ये नहीं करता है। ये ना क्या ये नहीं करता है। मम्मी यस मैनन, सारे टूटे हैं, चलो चलते। चारों टूट गए। अब क्या करें, इन्हें दफना के आजा धरती में, हैं? मट्टी खोद के दफना दे उसमें, या किसी गरीब बच्चे को दे दे। अब क्या हुआ, अब क्यों मुंह सुझा लिया तूने? क्या हुआ? मुझे क्या तो कोई खेलना नहीं। खेल तो रहे हैं ये टॉय तेरे साथ, हाँ, ये तेरे सारे टॉय खेल तो रहे हैं तेरे साथ। ये चलो। हाँ, हाँ मनन, जल्दी ले आओ तो हम लोग ना हटो कर बैठोगे। हाँ बैठूंगा मैं। ओके चलो सुपर निकले हम। ओके चल ये मम्मी को बैठला नहीं। हल्का बैठ नहीं रहा, दो कान पे लगा इसके, बैठ जाएगा। मार इसके दो कान पे खिंचा के, अब बैठ जाएगा। ये बैठ गया। नहीं ये इस पे बैठेगा। ये इस पे बैठेगा, इसकी टांग फंसा दे, ये गिरेगा ही नहीं, फिर गिरेगा नहीं। ये गिरेगा ही नहीं। अब ये हेलीकॉप्टर पे बैठ गया हल्क, मजा आ गया, हल्क को मजा आ गया। हल्क की घूमी घूमी हो रही है। ये ऊपर देखो, ऊपर। मेरा आ गया। ओए हल्क बेचारा फिर से गिर गया, इसको बैठना नहीं आता हेलीकॉप्टर पे। ये नीचे देखो हल्क, नीचे देखो, नीचे क्या गिरा हुआ है, ये देख ले। नीचे देखने के चक्कर में कभी खुद खुद गिर जाए। नीचे मेला है हल्क, हल्क नीचे झांक भाई, झांक नीचे, झांक नीचे देख, मेला है खिलौनों का, खिलौनों का मेला है हल्क, नीचे झांक, झांक हल्क। मनन या ओए बेटा क्या झांकता है ये, झांकने के चक्कर में ये तो खुद ही मेले में कूदी मार दी है मनन, इसने तो खुद ही मेले में कूदी मार दी। हल्क मजा आ रहा है, मजा आ रहा है। नीचे देखो मम्मी। मम्मी नीचे देखो मम्मी कुछ है। ओ हल्क क्या है नीचे? मेला। मेला है, मेला, ये देखो मेला है, मेला, कितने सारे खिलौनों का मेला। वो फायर ट्रक भी है। मैं भी आ गया। हाँ फायर ट्रक, फायर ट्रक भी उड़ रहा है। ये सारे उड़े जा रहे हैं भाई, ऐसे क्या पेट्रोल पी लिया इन्होंने। हाँ फायर ट्रक, मैं भी आ गया। मैं भी उड़ रहा हूँ, मेरे अंदर भी पेट्रोल डाल दिया उड़ने वाला इन लोगों ने। मैं भी हेलीकॉप्टर की तरह उड़ जाता हूँ। मैं भी पेट्रोल डाल दिया। पेट्रोल डाल दिया इसके अंदर भी, उड़ने वाला। दोनों उड़ रहे भाई, मजा आ गया। मजा आ रहा भाई, मजा। हाँ पेट्रोल करना और मेला नीचे है मेला। जल्दी नीचे उतरो। ओके हम नीचे उतरे हैं। ये फोटो पे आ गए हैं। अभी तो ये नीचे उतरने वाले थे, ऊपर पहुंच गए भाई। ये कैसा नीचे उतरना था, ये भूल जाते हैं कि नीचे उतरना क्या होता है, हैं? नीचे उतर जा। ओ भाई उतर गए, उतर गए, उतर गए, उतर गए। कहाँ लैंडिंग की है इन्होंने, पता ही नहीं चल रहा। हल्क का है और शेर का है और कैप्टन अमेरिका का है, तो ये बाइक का है, सब में मिक्स हो गए ये सारे जाके। हल्क को मेले में मत लेके जाओ, गुम हो जाएगा मेले में। नहीं खुश होएगा। खुश होएगा, मेले में गुम हो जाते हैं बच्चे। नहीं होएगा खुश। अरे हो जाएगा, पता ही नहीं चलेगा ये कहाँ पड़ा हुआ है, तू ढूंढता रह जाएगा। आउट। अरे अब तो हमें हल्क दिख ही नहीं रहा, किसी को दिख रहा है हल्क कहाँ पड़ा है? हल्क तो मेले में गुम हो गया, मैंने मना किया था मत लेके जाओ उसे। मम्मी वो आ गया, वो मेरे में लगी है। हल्क गुम हो गया ना मेले में, मैंने बोला था ना, हाँ। बोला था ना मैंने, मेले में गुम हो जाएगा। मम्मी वो गई, का आपको पता है हल्क कहाँ है? मेरे में चोट लग गई। मेले में चोट लग गई उसको। हाँ। अब क्या करें हम, कैसे हल्क की जान बचाए? क्या हल्क को आप ला सकते हो? नहीं तो घूम रहने दो उसे, जो बच्चे कहना नहीं मानते उसको मेले में छोड़ दिया जाए, जब अकल आ जाएगी तो घर वापस आ जाएगा। फा होगी उसकी फा। हम एक साथ जाए, एक साथ कहाँ जाना है एक साथ आपको? घूमने, कहाँ जाओगे घूमने एक साथ? एक साथ घूमने गए।